अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत के साथ होंगे। रमज़ान का इख्तिताम है और ईद की आमद है, तो ईद पर बनाइए बहुत ही मज़ेदार कन्नली पुलाव। जो खाएगा आपका उँगलियाँ चाटता रह जाएगा। तो बहुत ही मज़ेदार सा आज आपके साथ मैं नली पुलाव की रेसिपी शेयर करूँगी, फुल टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। आप लोगों को बताते हैं किस तरह से ये मैंने बनाया। तो लाज़मी फ़ॉलो करिएगा फुल स्टेप्स और कोई स्टेप मिस मत करिएगा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले जो हम लोगों को यहाँ पे चीज़ें चाहिए वो गरम मसालों में खड़े मसाले जो होते हैं थोड़े से, वो यहाँ पे मैंने 2 अदद बड़ी इलायची ले ली है, 1 अदद छोटी इलायची, साथ में बादियान का 1 फूल और जायफल जावित्री 3 अदद मैंने गोल मिर्चें ले ली हैं, कोरिएंडर सीड्स और साथ में सिनेमम स्टिक्स। 2 चम्मच मैंने यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट ले लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे 4 अदद नलियाँ मंगवा ली थी जिसको बोन मैरो भी कहते हैं, और साथ कुछ बीफ है। तो इन सारी चीज़ों को हमने प्रेशर में ट्रांसफ़र करके तो अच्छे से इसको जो है ना 2 बड़े कप जो होते हैं ना पानी के डाल के, जिसमें ये गोश्त अच्छे से डूब जाए, मतलब फुल इसको भर देना, क्योंकि यही यखनी हम आगे जाके इस्तेमाल करने वाले हैं। तो मैंने इसमें बड़े 2 जो कप होते हैं वो भर के पानी के डाल के इसको 15 मिनट के लिए प्रेशर लगवा लिया था। अच्छे से प्रेशर लगवा लेना है आपने। और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं अपने पुलाव की तरफ। यहाँ पे मैंने कोई भी ब्रांड का आप पुलाव मसाला ले सकते हैं। 1 टेबलस्पून मैंने चिली फ्लेक्स से ले लिया है और हस्बे ज़रूरत नमक ऐड किया है। साथ में 1 टमाटर को पील ऑफ कर लिया है, कुछ ग्रीन चिलीज़ हैं और 1 अदद प्याज है। यहाँ पे हमारा बीफ बहुत अच्छे से टेंडर हो चुका है और इसी यखनी को आपने फेंकना नहीं है, बिल्कुल भी इसी को यूज़ करेंगे। 2 गिलास ये चावल हैं, नॉर्मल जो घर में आते हैं चावल, ये वही चावल हैं। अब यहाँ पे मैंने हाफ़ कप ऑयल का डाला है। ऑयल इसमें थोड़ा कम जाएगा शुरू में, क्योंकि बीफ का भी अपना एक जो चिकनाई होती है वो भी जो है ना इसमें यखनी उसी की यूज़ होगी। तो हाफ़ कप इसमें ऑयल का डाल के अपने प्याज़ों को अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करने हैं आपने, बिल्कुल लाइट सा ब्राउन करना है, जिससे इसका बहुत खूबसूरत सा कलर आएगा। तो नॉर्मल साइज़ का गोल्डन ब्राउन करके प्याज़ों को इसमें थोड़ा-सा पानी ऐड करके इसका अच्छे से जो ना भुनाई कर लेंगे, और साथ ही साथ अपना बीफ भी ऐड कर देंगे। बीफ ऐड करके इसकी अच्छी सी भुनाई करेंगे और इसकी स्मेल ख़त्म करेंगे, और टमाटर और हरी मिर्चें भी इसमें ऐड कर देंगे और इसमें 2 टेबलस्पून मैंने भर के दही के भी ऐड किए थे, ताकि अगर कोई स्मेल भी हो तो इसकी ख़त्म हो जाए। अच्छे से भुनाई कर लेनी है आपने और इसमें अपने मसाले ऐड कर देने हैं, जो कि 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स थे और हस्बे ज़रूरत नमक और साथ में किसी भी ब्रांड का पुलाव मसाला था। अब यहाँ पे इसको अच्छी से भुनाई करते हुए 5 मिनट हो चुके थे, और इसको अब मैंने इसमें 2 ग्लास अगर चावल के आपने लिए हैं तो इसमें 3 ग्लास पानी के जाएँगे। तो 3 ग्लास पानी के डाल के अच्छे से इसको कवर कर देना है और बॉयल आने तक का वेट करना है। जब तक बॉयल आ रहा है आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मज़े-मज़े की वीडियोज़ आपका इंतज़ार कर रही हैं। बेल आइकन का बटन लाज़मी प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे पानी को अच्छे से बॉयल आ गया था और चावलों को मैंने भिगो के जो ना खुश्क कर लिया था, साथ ही इसमें डाल दिया। इसमें थोड़ा-सा मैंने जो ना विनेगर भी ऐड किया था, ताकि चावल टूटे नहीं। ये आज आपकी टिप। चावल जब भी बॉयल करें थोड़ा-सी खटास उसमें डालें, चाहे नींबू डालें, चाहे सिरका डालें। इससे क्या होता है कि चावल टूटता नहीं है। थोड़ी-सी मैंने इमली ऐड कर दी थी और हल्के हाथों के साथ चम्मच को चलाना है। बहुत ज़्यादा आपने स्पीड से चम्मच को नहीं चलाना। यहाँ पे मैंने आपको वीडियो स्लो करके भी दिखा दी है। क्योंकि वीडियो की अक्सर जो ना स्पीड मैंने बढ़ाई होती है, तो आप लोगों को लगता है कि बहुत ही स्पीड के साथ चम्मच चलता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब भी चावल पकाएँ बिल्कुल हल्के हाथों से चम्मच चलाएँ, ताकि चावल टूटे नहीं। अब इसको दम लगा देंगे 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर, और फाइनल लुक कुछ इस कदर हसीन निकल के आती है। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? ये बहुत ही मज़े का और बहुत ही जो ना इसका बीफ जो बहुत टेंडर होता है और बहुत मज़ा आता है, और ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो लाज़मी इस ईद पे दावतें कीजिएगा और ये वाला पुलाव लाज़मी अपनी फैमिलीज़ को बना के खिलाइएगा, तो आपके तारीफ़ों के पुल वो खुद बाँध देंगे। बहुत ही मज़े का और बहुत ही डिलीशियस बनता है। तो चलते हैं, आपको अल्लाह हाफ़िज़ करते हैं। इस ईद पे आप कौन से कलर का जोड़ा पहन रहे हैं, लाज़मी कमेंट्स करके बताइएगा। तो अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख़्याल रखें, दुआ में याद रखें बहन को। ओके जी, फिर टाटा, अल्लाह हाफ़िज़। और ये बाइट आपके नाम की जी। अल्लाह हाफ़िज़, टाटा, बाय बाय, टेक केयर।